नमस्कार दोस्तों, मैं हूं केशव खेरा। हाल ही में Realme ने अपने 5 और 5 Pro स्मार्टफोन के साथ Realme Buds 2 भी लॉन्च किया था और ये Realme Buds 2 हमारे पास आ चुका है। और आज इस वीडियो में मैं आपको इस Buds 2 का एक छोटा सा ऑडियो डेमो देने वाला हूं, इसकी क्वालिटी के बारे में बताने वाला हूं और इसमें क्या क्या नए चीज़ें हैं वो भी आपको दिखाने वाला हूं। बॉक्स पूरा मेरे पास है, बॉक्स खोल के भी देख लेते हैं कि बॉक्स में ईयरफोन के अलावा क्या क्या चीज़ें आपको मिल जाती हैं। आप देख सकते हैं कि ऊपर ही बॉक्स के लिखा है Realme Buds 2 फील द रियल बेस, पर एक्चुअली में बेस है या नहीं वो अब देख लेते हैं। एक छोटा सा ऑडियो डेमो ज़रूर करेंगे। तो चलिए देर नहीं करते और इसको मैं अनपैक कर लेता हूँ। यहाँ कटर से इसे काट लेता हूँ मैं, और ये मैंने कटिंग कर ली इसकी और इसको खोल के आपको दिखाता हूँ कि डब्बा खोलते ही क्या मिलता है। तो फ़िलहाल अभी इसको मैं दोबारा बंद करता हूँ और यहाँ फटाफट से प्लेस कर देता हूँ और देखते हैं कि इसके अंदर क्या मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैकेजिंग कितनी अच्छे तरीके से की हुई है, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही शानदार पैकेजिंग की है कंपनी ने। यहाँ पर आपको कुछ एक्स्ट्रा ईयरबड्स मिल जाते हैं, साथ ही साथ ये इसकी यूज़र गाइड है और ये रहे ईयरफोन्स जिनको आप देखना चाह रहे थे। तो देख सकते हैं पैकेजिंग बहुत ही अच्छे से करी है, बहुत यूनिक नहीं लेकिन अच्छे से है। मैग्नेटिक क्लैंप है, आप देख सकते हैं कि इस प्राइस रेंज में कंपनी मैग्नेटिक क्लैंप मुहैया करवा रही है। Realme Buds 1 में भी मैग्नेटिक क्लैंप था, इसको निकाल देता हूँ यहाँ से मैं। तो ये चीज़ें आपको इसके साथ मिल जाती हैं। जो वायर की क्वालिटी है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तो नहीं कहूँगा, थोड़ी सी अगर खींचेंगे तो टूटने के चांस हैं। और यही जो आपको यहाँ पर बटन मिल जाते हैं माइनस प्लस के लिए, और ये कॉल रिसीवर बटन है, यहाँ पर माइक दिया गया है। थोड़ी क्वालिटी मुझे बहुत इंप्रेसिव नहीं लगी, पर प्राइस रेंज भी देखना पड़ेगा। यहाँ पर नीचे जो वायर दी गई है ये थोड़ी स्टर्डी है, इस पर क्लॉथिंग हो रखी है और थोड़ा मैट फिनिश भी आता है इस पर, तो गीला नहीं होगा जल्दी से। ये गीला हो भी गया तो ये वाटर सोख लेगा। यहाँ पे थोड़ा सा जो ये वायर है काफ़ी स्टर्डी लग रहा है। ऊपर की वायर जो है वो थोड़ी सी डेलिकेट है, लेकिन नीचे की वायर थोड़ी स्टर्डी है। और ये रहा इसका 3.5 जैक, और यहाँ पर आपको ये ऑर्गेनाइज़र भी मिल जाता है, यानी अगर आपको यूज़ नहीं करने ईयरफोन्स तो आप इसे लपेट कर ऐसे ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो क्या होता है, टैंगल नहीं होंगे आपके ईयरफोन्स। जब आप यूजुअली क्या होता है आप ऐसे लपेट कर रख देते हैं तो इनमें टैंगल हो जाते हैं ये, और बार बार उसे खोलते रहो, ढूंढते रहो कहाँ वायर जा रही है, क्या हो रहा है। पर इस केस में ऐसा नहीं होगा, आपका ये ईयरफोन टैंगल फ्री रहे इसके लिए कंपनी ने ऑर्गेनाइज़र दिया है। तो यहाँ पर मैंने इस फ़ोन में अब एक म्यूज़िक लोड करके रख दिया है और अब मैं इस ईयरफोन्स को इससे कनेक्ट करके आपको छोटा सा ऑडियो डेमो दिखाऊंगा। हालांकि ईयरफोन्स हैं इसलिए प्योर ऑडियो का टेस्ट आपको पता नहीं चल पाएगा, बट एटलीस्ट आपको ऑडियो सुना के दिखाऊंगा कि क्वालिटी कैसी लग रही है। थोड़ा बहुत अंदाज़ा ज़रूर हो जाएगा, प्योर जजमेंट नहीं दे पाएंगे हम, क्योंकि जो ऑडियो है वो आप सुन नहीं पाएंगे ठीक से। माइक के थ्रू सुनाऊंगा मैं आपको और आपको टेस्ट कराऊंगा। तो वायर कनेक्ट कर दी है मैंने और यहाँ पर प्ले कर दिया है मैंने गाना, और वॉल्यूम फुल कर देता हूँ मैं, और अब मैं आपको इसको माइक से कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। आई होप कि आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी का थोड़ा सा अंदाज़ा हो गया होगा। हालांकि इन ईयरफोन्स का टेस्ट कराना थोड़ा सा मुश्किल होता है, पर मैं आपको बता दूं कि अपने प्राइस रेंज में ये डेफिनेटली अच्छे लगेंगे आपको, क्योंकि एक तो इसमें आपको मैग्नेटिक क्लैंप मिल जाता है और आपको ऑर्गेनाइज़र भी मिलता है। साथ साथ यहाँ पर आपको बता दूँ कि कंपनी ने इसमें 11.2 mm बेस बूस्ट ड्राइवर का इस्तेमाल किया है, तो जो बेस आपको मिलेगा ऑडियो का वो काफ़ी अच्छा लगेगा। पर एनीवे कैसे लगी आपको इस ईयरफोन्स की अनबॉक्सिंग और इनका एक छोटा सा डेमो, प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताइएगा। और हमेशा की तरह अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अंटिल देन, दिस इज केशव खेरा साइनिंग ऑफ।